हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल कुक विद आयशा। आज मैं बनाने जा रही हूँ इलायची वाली स्पेशल चाय। इसको बनाने के लिए मैंने 1.5 कप वाटर लिया है। मैंने इससे मेज़र करके लिया है, इस कप से। देन मैंने इसमें 2 टीस्पून शुगर ली है, 2 टीस्पून चाय की पत्ती ली है। क्योंकि हम इलायची वाली चाय बना रहे हैं तो उसके लिए मैंने 2 इलायची को ऐसे बीच से खोल के ले लिया है। चाय बनाने के लिए सबसे पहले हम गैस के फ्लेम पर एक पैन चढ़ाएंगे। फ्लेम को हाई कर लेंगे। पानी में एक बॉईल आने देंगे। जैसे ही पानी में बॉईल आएगा देन हम उसमें हरी इलायची ऐड करेंगे। 2 कप चाय बनाने के लिए मैंने इसमें 1.5 कप वाटर लिया है। क्योंकि चाय जब बॉईल होगी तो इसमें जो ज़्यादा वाटर मैंने एक्स्ट्रा वाटर लिया है वो थोड़ा उबल कर कम हो जाएगा, इसलिए मैंने 1.5 कप लिया है। इसमें 1 कप मिल्क ऐड कर दूँगी। ये देखिए पानी में एक बॉईल आ चुका है अच्छा सा। इसमें हम इलायची ऐड कर देंगे। इसमें जो मैंने 2 टीस्पून चाय की पत्ती ली है वो ऐड कर दूँगी। इसको अच्छे से इस तरह से चला देंगे। चाय को हम जितने अच्छे से बॉईल करेंगे उतनी ही चाय में गाढ़ा बनाएगा और चाय बहुत ही टेस्टी बनेगी। अब इस स्टेज पर जब चाय में एक अच्छा सा बॉईल आ चुका है देन हम इसमें शुगर ऐड करेंगे। 2 कप चाय के लिए मैंने इसमें 2 टीस्पून शुगर ऐड किए। क्योंकि हमारे घर में शुगर जो है बहुत ही नॉर्मल पी जाती है। अगर आप शुगर ज़्यादा पीते हैं तो इसमें कम या ज़्यादा कर सकते हैं, इसकी क्वांटिटी बढ़ा या घटा सकते हैं। अगर आप अपनी चाय को अच्छा बनाना चाहते हैं तो चाय को अच्छे से बॉईल करें। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो चाय को बॉईल नहीं करते हैं और बहुत जल्दी में उसमें दूध ऐड कर देते हैं। फिर चाय जो एकदम पानी जैसी रहती है चाय में वो जायका नहीं उतरता है। इसीलिए चाय में एक अच्छा सा टेस्ट लाने के लिए हम इसमें अच्छा से बॉईल लेंगे। देखिए देख सकते हैं आप, चाय बहुत अच्छे से बॉईल हो चुकी है और अच्छा कलर छोड़ चुकी है। अब इस स्टेज पर हम इसमें जो मिल्क लिया है वो ऐड कर देंगे। वन टीस्पून हमारी इलायची वाली कड़क चाय बनकर तैयार हो चुकी है। अगर आपको मेरी ये चाय बनाने का तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चाय में मिल्क ऐड करने के बाद भी हम इसमें एक अच्छा से बॉईल लेंगे जिससे चाय में एक अच्छा कड़कपन आ जाएगा और चाय बहुत ही टेस्टी और कड़क बनकर तैयार हो जाएगी। ये देखिए चाय में एक अच्छा बॉईल आ चुका है। फिर हम गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे। हमारी चाय बनकर तैयार है। चाय को छानने के लिए देखिए मैंने एक स्ट्रेनर लिया। स्ट्रेनर की हेल्प से हम चाय को अच्छे से स्ट्रेन कर देंगे। ये देखिए हमारी चाय जो है बनकर तैयार हो चुकी है।